हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल। तो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा एक नई बीमारी के बारे में जिसमें गले में दर्द होता है, बुखार आ जाता है, खांसी होती है और जुकाम लग जाता है कुछ पेशेंट्स को। तो लोग बहुत डरे हुए हैं इस बीमारी से, क्योंकि दोस्तों आजकल बहुत अफवाहें फैल रही हैं। इस बीमारी से इसलिए डरे हुए हैं कि उन्हें लगता है, कई पेशेंट्स आते हैं वो इतना घबराए हुए हैं, इतना डरे हुए हैं, वो बोलते हैं कि डॉक्टर साहब कहीं हमें चाइनीज वायरस ने तो नहीं पकड़ लिया। तो दोस्तों मैं इसीलिए ये वीडियो बना रहा हूँ। इसकी डिटेल में आपको बताता हूँ कि ये वायरस क्या है, इसके लक्षण क्या हैं और इसका बचाव के तरीके क्या हैं। तो दोस्तों, जब भी मौसम बदलता है, जब भी मौसम चेंज होता है, तो बैक्टीरिया, वायरस ये अपनी बॉडी पे अटैक करते हैं। जैसे कुछ ठंडा खाया जाए तो वायरस, गला पक जाता है, गले में दर्द होने लगता है, स्वेलिंग हो जाती है, जिसकी वजह से खांसी हो जाती है, बुखार आ जाता है, कई बार जुकाम भी ज्यादा लग जाता है, छींकें आने लगती हैं। तो ये क्यों होता है, इसके कारण बता रहा हूं आपको। दोस्तों, कुछ लोग मुंह खुला छोड़ के सोते हैं तो उनकी म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई हो जाती है, क्योंकि गले से सांस ले रहे हैं। म्यूकस मेम्ब्रेन ड्राई होने की वजह से उनके गले में पेन होने लगता है। ठीक है दोस्तों, तो हमें कुछ सावधानियां बरतनी है। जो लोग कम पानी पीते हैं उनका गला ड्राई हो रहता है। गला ड्राई होने की वजह से गले में दर्द होने लगता है, गले में स्वेलिंग आ जाती है। तो हमें पानी ज्यादा पीना है, पूरे दिन में 3 से 4 लीटर पानी पीना है। अगर उनकी बॉडी डिहाइड्रेट हो जाती है, उसको चेक करने के लिए हमें क्या करना है कि हमें यूरिन देखना है कि हमारा यूरिन डार्क कलर का तो नहीं आ रहा कहीं। अगर यूरिन डार्क कलर का आ रहा है तो इसका मतलब डिहाइड्रेशन है, पानी ज्यादा पीना है। तो 10-15 दिन में ही डिहाइड्रेशन खत्म हो जाएगा। तीसरा होता है एलर्जिक फेरेंजाइटिस। इसमें क्या है कि गले में खारिश होती है, सूजन आ जाती है, गला दर्द होने लगता है, खांसी हो जाती है, जुकाम हो जाता है, आंखें लाल हो जाती हैं। तो ये सिम्टम्स मिलते जुलते हैं, लेकिन ये क्या है कि ये गले की बीमारी है मौसम की वजह से, क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है। कई बार खांसी में फिर बलगम बन जाता है। अगर ये बलगम या इन्फेक्शन लंग्स तक चला जाए तो लंग्स में बलगम जम जाता है, तो आवाजें आने लगती हैं छाती से। तो दोस्तों, उसको एलर्जिक ब्रोंकाइटिस बोलते हैं। कुछ जो पेशेंट होते हैं अस्थमेटिक, उनको ये प्रॉब्लम बड़ी जल्दी पकड़ती है जब भी मौसम चेंज होता है। तो उनको अपने इनहेलर, नेबुलाइजर, रेगुलर जो मेडिसिन खा रहे हैं उनका बड़ा प्रॉपरली ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों, चौथा होता है स्टेप्टोकोकल टॉन्सिलाइटिस। इसका मतलब, जो स्टेप्टोकोकल टॉन्सिलाइटिस है, इसमें क्या होता है, टॉन्सिल हमारे जो हैं ये बहुत ज्यादा फूल जाते हैं और टॉन्सिल्स के ऊपर व्हाइट कलर के पैचेस जम जाते हैं। इसमें तेज बुखार होता है, तेज बुखार होता है, जिससे घबराने की जरूरत नहीं है। हमें अपना आयुर्वेदिक उपचार करना है घर पे और खाने पीने का ध्यान रखना है। लेकिन कुछ केसेस हैं जिनमें हमें डॉक्टर की सलाह लेनी जरूरी है। वो कब? वो जब अगर आपका फीवर 101 डिग्री से ज्यादा हो जाए तो आपको डॉक्टर के पास जरूर जाना चाहिए। और अगर बहुत ज्यादा गले में पेन हो जाए, कुछ भी खाया नहीं जा रहा, कुछ भी अंदर निकला नहीं जा रहा, तो डॉक्टर के पास जाना जरूरी है। अगर बॉडी में बहुत ज्यादा थकान हो रही है, वीकनेस हो रही है, चला नहीं जा रहा, बिल्कुल घबराहट, बेचैनी महसूस हो रही है, तो डॉक्टर के पास जाना चाहिए, ब्लड चेकअप करवाना चाहिए। अगर पेशेंट्स को सांस लेने में ज्यादा दिक्कत हो रही है, ज्यादा प्रॉब्लम हो रही है, चेस्ट पेन हो रहा है, तो डॉक्टर के पास जरूर जाके जल्दी चेकअप करवाएं। और दोस्तों, कुछ पेशेंट्स जैसे जिनको हार्ट प्रॉब्लम है, ब्लड प्रेशर की प्रॉब्लम है, डायबिटीज है या किडनी प्रॉब्लम्स है, वो बहुत ज्यादा ध्यान रखें इस चीज का, क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम बहुत कमजोर होता है बीमारी की वजह से। और उनको वायरस अगर अटैक करता है तो बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है। तो दोस्तों, उनको जरूर विशेष ध्यान रखना है, मास्क, सैनिटाइजर का प्रयोग करना है और बहुत जरूरी हो तो ही घर से बाहर निकलना है। तो दोस्तों, इसके लिए मैं बता रहा हूं अब घरेलू उपचार कि हमें अपनी दिनचर्या कैसी बनानी है। जिनको प्रॉब्लम है उनके लिए भी और जिनको प्रॉब्लम नहीं है उनको भी ये फॉलो करना है।
उससे उनको कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, ना गला खराब होगा, ना कोई वायरस अटैक कर पाएगा। उनका इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि वायरस उनका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले उठने के बाद हमें आधा घंटा प्राणायाम करना है, आधा घंटा सुबह और आधा घंटा शाम 5 साढ़े 5 बजे के करीब। प्राणायाम और एरोबिक्स दोनों करने हैं। और दोस्तों सुबह नाश्ता करने से पहले सिट्रस फ्रूट्स खाने हैं, क्योंकि उनमें विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है। हमारा इम्यून सिस्टम बहुत स्ट्रांग हो जाता है, जैसे अनानास, मौसमी, आम, नाशपाती और अपना कीवी, ये सब फ्रूट्स। तो दोस्तों जब हम नाश्ता करें और रात को डिनर के बाद हमें 1 कप या 1 गिलास दूध कच्ची हल्दी डाल के पीना है। वो कैसे? कच्ची हल्दी का 1 टुकड़ा लेना है, उसको अच्छे से पीस लेना है, फिर उसको दूध में डाल के बॉयल करना है। 5 मिनट तक बॉयल करके उसके बाद जब वो पीने लायक हो जाए तो सुबह नाश्ते के बाद भी और रात को डिनर के बाद भी पीना है। और दिन में 2 बार स्टीम जरूर लेनी है। स्टीम के लिए हमें मेडिकल स्टोर्स पे कैप्सूल मिल जाते हैं आयुर्वेदिक। और दोस्तों दोपहर को 1 बार गर्म पानी में नींबू का जूस बना के जरूर पीना है। गर्म पानी में नींबू जूस बना के वो पीना है दोपहर के टाइम 1 बार। और सुबह नाश्ता करके 1 घंटे बाद और रात को सोते टाइम हमें आयुष काढ़ा बनाकर जरूर पीना है। वो क्या है? ये देखिए, ये है आयुष काढ़ा, जो 1 गिलास में आधा चम्मच डालना है। 2 गिलास बनाए तो 1 चम्मच डल जाएगा। इसको 5 मिनट तक धीमी आंच पे उबालना है और उसके बाद जब पीने लायक हो जाए तो दिन में 2 बार पीना है, सुबह नाश्ता करने के 1 घंटे बाद, रात को सोते टाइम। ठीक है दोस्तों, ये हमारी इम्यून सिस्टम इतना स्ट्रॉन्ग कर देगा कि वायरस कुछ ही दिनों में बिल्कुल साफ हो जाएगा। और जिनको नहीं है कोई प्रॉब्लम वो भी दिन में जरूर लें, उनकी इम्यूनिटी इतनी बढ़ जाएगी कि उनको कोई प्रॉब्लम, कोई वायरस, बैक्टीरिया पकड़ ही नहीं कर सकता। ठीक है दोस्तों, ये हम घर पे भी बना सकते हैं। इसके लिए हमें 4 चीजें चाहिए। नंबर 1 सौंठ का चूर्ण, नंबर 2 तुलसी के पत्तों का चूर्ण, तीसरा दालचीनी का चूर्ण और चौथा काली मिर्च का चूर्ण। इनको बराबर मात्रा में मिला के पीस के मिक्स करके किसी भी डब्बे में डाल के रख लेना है। और ठीक है दोस्तों, ये इम्यूनिटी बूस्टर, इससे अच्छा कोई भी इम्यूनिटी बूस्टर नहीं आज की डेट में। तो दोस्तों ये सब परहेज आप रखिए तो हेल्दी रहिए। ठीक है दोस्तों, आपके अच्छे स्वास्थ्य की कामना करते हुए जय आयुर्वेदा, जय भारत। Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.